महिलाएं बड़ी मासूम होती हैं, बस इतनी सी बात पर खुश हो जाती हैं कि आज खिचड़ी बनेगी तो रोटियों का झंझट ही खत्म। प्रेम विवाह कभी नहीं करना चाहिए। आज मैं अपनी पत्नी से लड़ रहा था तो पत्नी बोली, कुत्ते तू मेरे पीछे पड़ा था, मैं नहीं। पुरुषों का दर्द, ऑक्सीजन का लेवल तो ठीक है, लेकिन दिन भर घर में पड़े पड़े इज्जत का लेवल बहुत गिर गया है। महिलाओं को ऑक्सीजन की जरूरत नहीं होती, वह तारीफों से भी जिंदा रह सकती हैं। सारे पौधे ऑक्सीजन देते हैं, लेकिन भांग का पौधा और महुए का पेड़ ऑक्सीजन देने के साथ साथ इंग्लिश स्पीकिंग कोर्स भी करवाता है। शाम के समय ही बार या ठेके की तरफ आकर्षित होने को दारोत्वाकर्षण कहते हैं। न्यूटन का भाई न्यूटन की कलम से। शराब की बोतल पर हानिकारक लिखा होने के बावजूद 1000 रुपया उड़ा देने वाले 535 रुपए की कोरोनिल की गारंटी मांग रहे थे। शादी में सबसे बड़ा धोखा तो तब होता है जब गाय के गुण बताकर दूल्हे को शेरनी थमा दी जाती है। पति पत्नी से जरा पानी पिला दे, पत्नी क्या प्यास लगी है? पति गुस्से से, नहीं गला चेक करना है कि कहीं से लीक तो नहीं है। लड़के वालों ने लड़की वालों को बताया था कि मेरा बेटा पायलट है। बाद में पता चला कि वो शादियों में ड्रोन कैमरा उड़ाता है। यह भाग दौड़ भरी जिंदगी में हंसने के लिए टाइम निकाल के वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। हंसते रहो, मुस्कुराते रहो। जय हिंद।